देखा कि फौरन सब के सब अपनी अपनी दुकानें बंद करके मस्जिद में दाखिल हो गए इतने उमर रजी तु फरमाते हैं कि इन्हीं लोगों की शान में ये आयत नाजिल हुई रिजाल तुम तिजा तू रीफा का ये है इन में ऐसे लोग सुबह और शाम अल्लाह की पाकि बयान करते हैं जिनको अल्लाह की याद और बिलखसूस नमाज पढ़ने और जक़ात देने से ना खरीद ना गफलत में डालता है और ना बेचना वो ऐसे दिन की पकड़ से डरते हैं जिसमें बहुत से दिल और बहुत सी आंखें उलट जाएंगी हजरत इतने अबी फरमाते हैं कि वो लोग तिजारत अपने अपने कारोबार में मशगूल होते थे लेकिन जब अजान की आवाज सुनते तो सब कुछ छोड़कर फौरन मस्जिद में चले जाते थे एक जुदा कहते हैं खुदा की कसम ये लोग ताजर थे मगर उनकी तिजारत उनको अल्लाह के जिक्र से नहीं रोकती थी हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजील एक मरतबा बाजार में तशरीफ रखते थे कि अजान हो गई उन्होंने देखा कि लोग अपने अपने सामान को छोड़कर नमाज की तरफ चल दिए इतने मसूद रजील ने फरमाया यही लोग हैं जिनको अल्लाह जल्ला ने ही से याद एक एक हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि का है कि, कि के दिन जब हक़ हाँ ताला तमाम दुनिया को जगह जमा फरमाएंगे तो इर्शाद होगा कहां हैं वो लोग जो खुशी और रंज दोनों हालतों में अल्लाह की हम करने वाले थे तो एक मुख्तिर जुमात उठेगी और बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल हो जाएगी फिर इर्शाद होगा वो लोग जो रातों में अपनी ख्वाब याद करते थे तो एक दूसरी से जमात उठेगी और वो भी जन्नत में बगैर हिसाब के दाखिल हो जाएगी फिर इर्शाद होगा कहाँ है वो लोग जिनको तिजारत या बेचना अल्लाह के ज़िक्र से नहीं रोकता था तो एक तीसरी जो मौत मुक््तसर सी खड़ी होगी और जन्नत में बगैर हिसाब के दाखिल होगी उसके बाद बकिया लोगों का हिसाब शुरू हो जाएगा अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह हम सबको पांच वक़्त की नमाज़ अदा करने की तौफीक अता फरमाए आमीन अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके शुक्रिया